फ़िलहाल पहुंच चुके हैं अपने घर पर। शनि मंदिर, शनि मंदिर, शनि मंदिर चलोगे? गलत जगह आ गए क्या? हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू चैनल। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। फ़िलहाल मैं अभी भाईगल्ला स्टेशन में खड़ा हूँ और यहाँ से हमारी जर्नी होने वाली है डोंबिवली तक बाई लोकल ट्रेन। तो बिना देर के चलते हैं और पूरा जर्नी आपको दिखाते हैं। बने रहिएगा आप वीडियो में। फिलहाल टिकट ले लिया हूँ, चलते हैं आगे का जर्नी हम दिखाते हैं। जिस ट्रेन से हमें जाना है वो 3 नंबर पर आएगी। 3 नंबर प्लेटफॉर्म इधर है, तो हम इधर जाएंगे। एक्चुअली भीड़ बहुत ज़्यादा रहता है यहाँ पर, देखते हैं क्या है। सब बराबर पूरा साथ दे रही है। ये बिल्कुल से उतर रही है, गोदी लेना पड़ेगा इनको। हाल हमारी ट्रेन आ चुकी है, अब इस पे हम बैठते हैं। कैसा भी करेंगे बैठना ही, कितना भी भीड़ होगा, क्योंकि भीड़ तो रहता ही लोकल ट्रेन में, फिर भी हम कोशिश करेंगे बैठने को। चलिए। फाइनली डोंबिवली स्टेशन पर आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए गर्दी, देखिए भीड़ देख लीजिए कितना ज़्यादा भाई। भाई शनि मंदिर, शनि मंदिर हाँ? नहीं डायरेक्ट नहीं, यहाँ नहीं मिलेगा। हाँ बैठो बैठो बैठो। फिलहाल पहुँच चुके हैं अपने घर पर, देखें। और अर्शु इधर जा रही है। अर्शु आगे चलो। देखो अर्शु जा रही है, बहुत गुस्से में है भाई। बोले गोदी ले लो। फ़िलहाल पहुंच चुका हूं मैं अपने रूम पर, बिल्डिंग के नीचे अभी हूं। फिलहाल अभी ऊपर जाएंगे और ब्लॉग को यहीं पर कर देता हूं एंड। ब्लॉग को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। कीप सपोर्टिंग, कीप वॉचिंग, लव यू ऑल।